तो भाई साहब आपकी भी यही दिक्कत है कि आपका एक साइड का ईयरबड्स बंद हो चुका है या फिर उसकी आवाज़ बहुत स्लो आती है, तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा इसकी प्रॉब्लम आप लोग कैसे कि सॉल्व कर सकते हो। तो सोल्यूशन बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, आप लोग इस चैनल पे नए तो यार चैनल को सब्सक्राइब करो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। सो गाइस सिंपली आपको क्या करना है, अपनी सेटिंग में जाना है। जी हाँ, फ़ोन की सेटिंग में जाना है, अपने दोस्त की सेटिंग के पास मत जाना और ज़्यादा इधर उधर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़्यादा हमें बकचोदी करने की हमें आदत नहीं है। आपको सिंपली ऊपर सर्च करना है एसिबिलिटी का ऑप्शन आएगा, ये देख सकते हो नीचे एसिबिलिटी का ऑप्शन आएगा। एसिबिलिटी दबा चुका हूँ मैं, और यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन ढूंढने की ज़रूरत है, एक ऑप्शन जो कि आपको ढूंढना है ऑडियो एडजस्टमेंट। ये देख सकते हो ऑडियो एडजस्टमेंट आपको ढूंढना है, क्योंकि ये मेरा वीवो का आईक्यू का फ़ोन है, इसमें यही सेटिंग है ऑडियो एडजस्टमेंट। ये देख सकते हो मिल चुका है, इस पर क्लिक करना है। ये देख सकते हो लेफ़्ट का ईयरबड्स, ये राइट का ईयरबड्स। आप लोग जिस पर बढ़ाओगे वहाँ पे आपका ऑडियो कम आएगा, ज़्यादा आएगा। ये देख सकते हो आपको सिंपली बीच में रखना है, और मोनो ऑडियो भी आप लोग ऑन कर सकते हो। तो यही है हमारी सेटिंग। पे नए तो यार चैनल को सब्सक्राइब करो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो। और हाँ गाइस, जाने से पहले ये वीडियो भी देख लो। और भाई कैसे है? ठीक है ना भाई? देख भाई मैंने नया पॉट लिया। वाह यार भाई, ये तो मेवी ब्रांड का पॉट है, काफी कमाल का पॉट है। देख कनेक्ट करके देख ली, इसमें अच्छा पॉट दिख रहा है। आवाज़ दोनों कनेक्ट कर। हो गया कनेक्ट। अरे भाई एक में स्लो आ रही है, एक में फास्ट आ रही है। अच्छा, हाँ अरे भाई कुछ गड़बड़ होगी, जा चेंज करके आ जा। चेंज करके आता। हाँ चेंज करके आ जा, देखिए। अरे भाई चेंज करके नया पोर्ट लिया मैंने, देखो कौन सी कंपनी का है। अरे वाह भाई, वन प्लस का पॉट ले लिया। हाँ भाई क्या बात है, ये तो मस्त है। ये पकड़ो भाई, ये प्रॉब्लम आ रही है कि इसमें एक स्लो आ रही है, एक में फास्ट आ रही है। वापस से हो रही है। मैं जा रहा हूँ चेंज करा कर। अरे कहीं जा मत, छोटी भाई, गड़बड़ तेरे पॉट्स में नहीं है, गड़बड़ तेरी फ़ोन की सेटिंग में। तो सेम आप ज़रा पास आना आप लोग, तो इसकी तरह आप लोगों की भी सेम यही प्रॉब्लम आती है। आप लोग समझते हो आपके पॉट्स में गड़बड़ है, एक में कम आती है, एक में ज़्यादा आवाज़ आती है, पर गलती आपके पॉट्स की नहीं है, गलती आपकी सेटिंग की। तो मैं आपको एक ऐसी सेटिंग बताऊँगा जिससे कि आप लोग अपने बड्स की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। कैसे कर सकते हो, चलिए स्क्रीन पे चलती है ना कमाल की वीडियो। तो यार वीडियो को लाइक कर दो, हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।